परेशानियों से बहुत गुजर रहे हैं। मेरा छोटा बेटा है, वो सदमे में रहता है, मेरी बेटी वो सदमे में रहती है। मैं खुद अपने बेटे को लेके बहुत मिस करता हूँ। मैं उसके दोस्त का कोई छोटा भाई था, लेकिन उससे पूछा गया क्या नाम है तुम्हारा, सिर्फ उसके इतना कहने पर कि मेरा नाम साहिल है, उसको डंडों से और बल्लियों से इतनी बुरी तरह मारा जब तक कि उसकी मतलब सिर्फ इतनी एक सांस छोड़ी कि अपनी माँ की गोद तक आ जाता। वो आने के बाद उसने मुझे ये बताया कि मम्मा मुझे इतनी बुरी तरह से मारा है। उसके अलावा हमारे बीच में एक दिल्ली का एक विक्टिम महिला है जिनके बेटे को मौजपुर में सिर्फ इसलिए मार दिया गया क्योंकि उनके बेटे का नाम साहिल था और मारने वाले को ये लगा वो मुसलमान है। साहिल सिंह के मारने वालों को ये लगा कि वो मुसलमान है, इसलिए उनको मार दिया गया। सिर्फ स्कूटर वो कहीं पे उन्होंने खड़ा कर दिया था, उस पर झगड़ा हुआ। उनके दोस्त ने कहा कि साहिल यहाँ से चलते हैं। उनके दोस्त के मुंह साहिल के नाम से साहिल सुनने के बाद उनकी इतनी पिटाई करी गई कि घर आकर उनकी आधे घंटे के अंदर डेथ हो गई। 2 अरेस्ट करी गई पूरे केस में। विटनेसेस थे, विटनेसेस ने बताया कि 12 लोग मारने वाले थे, पंडित गली के लोग मारने वाले थे, फला मिश्रा जी मारने वाले थे, लेकिन उसके बाद भी कोई प्रॉपर अरेस्ट नहीं हुई। 2 अरेस्ट हुई, उनमें से एक जुवेनाइल है और दोनों का बेल हो गया। बहरहाल साहिल के केस से पहले मैं जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी की प्रोफेसर गजाला जमील हमारे बीच में है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वो अपनी बात रखें, उसके बाद साहिल की मदर और उसके बाद रजनी सिंह अपनी बात रखें। मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि साहिल की मदद से कि वो पूरी घटना को, जो कि मीडिया में बिल्कुल भी नहीं आ सकी, हम लोगों ने कुछ कोशिश करी तो किसी एक सेक्शन के मीडिया ने, डिजिटल मीडिया ने उसको पिक किया। किस तरह दिल्ली के अंदर एक लड़के को शाम को लिंच कर दिया जाता है और उसके बाद विटनेसेस मौजूद होती हैं, उसके 2 जो छुड़ाने में थे वो मौजूद होते हैं, लेकिन सबको बेल कर दे दी जाती है। जब घर वाले पुलिस से बात करने की कोशिश करते हैं तो विक्टिम को ही के साथ दुर्व्यवहार किया जाता है। साहिल की मदद से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो अपनी बात। पहले तो यहाँ जो भी सारे बैठे मेरे भाई बहन हैं, उन सबको मैं हाथ जोड़ के नमस्कार करती हूँ और दूसरा गुजारिश करती हूँ कि मेरे साहिल सिंह को आप सभी उसको इंसाफ दिलाने में मेरी मदद करें, क्योंकि इस टाइम मैं और मेरे हस्बैंड भी पते में हमारा कोई साथ नहीं दे रहा है। जब हम पुलिस थाने में जाते हैं तो पुलिस वाले हमें धमका करके बाहर भगा देते हैं और मतलब 5 लड़के जो इस केस में बिल्कुल गवाह हैं उनको भी धमकाया जा रहा है। जब मेरा बेटा वहाँ पर गया था तो खाली एक झगड़े को सुलझाने के लिए कि अंकल जी जाने दीजिए, छोटा बच्चा है, कोई छोटा, उसके दोस्त का कोई छोटा भाई था, लेकिन उससे पूछा गया क्या नाम है तुम्हारा, सिर्फ उसके इतना कहने पर कि मेरा नाम साहिल है, उसको डंडों से और बल्लियों से इतनी बुरी तरह मारा जब तक कि उसकी मतलब सिर्फ इतनी एक सांस छोड़ी कि अपनी माँ की गोद तक आ जाता। वो आने के बाद उसने मुझे ये बताया कि मम्मा मुझे इतनी बुरी तरह से मारा है, तो मेरी गोद भी तड़प तड़प के उसने दम तोड़ दिया। कितना भयानक था वो समय जब मेरी गोद में मेरा बच्चा दम तोड़ रहा था, मैं कुछ भी नहीं कर पाई उसके लिए। पुलिस वाले वहां जाते हैं तो 1 महीना और 5 दिन हो गए, अभी तक पीएम रिपोर्ट भी हमें नहीं दी। जब हमने मांगा तो बोला कि रिपोर्ट तो आने वाली 1 महीने तक हम ऐसे घुमाते रहे। वो उसके बाद बोले रिपोर्ट तो आ गई है लेकिन उसमें कुछ क्लियर नहीं आ रहा है, तो इस रिपोर्ट को हम आपको नहीं दे सकते, ये हम दोबारा जब आएगी तब देंगे। या तो पुलिस इस रिपोर्ट को बदलवाने की कोशिश कर रही है, उन लोगों को बचा रही है, और जिन लोगों को उठाया था सिर्फ 2 लोगों को उठाया, उसमें से भी 1 को बेल करा दी। जब पूछा हमने तो कह रहे कि वो लड़का नाबालिग था इसलिए छोड़ दिया, और बाकियों का नाम हमने शोर मचा मचा के लिया, ये लोग और हैं, लेकिन उनको उठाया नहीं गया। बोलते कि जो तुम कहोगे तुम्हारे कहने से थोड़ी होगा, आप गली की महिलाएं ले आओ यहाँ पर दवाई देने के लिए, क्या ऐसे तो उसको मारा था। अब आप ही बताइए क्या कोई गली की महिला है, कोई आएगी जो उस लड़के को कोई जानता भी ना हो, कौन आएगी महिला? जो पुलिस का काम है वो पुलिस को ही करना पड़ता है ना, लेकिन पुलिस बिल्कुल लापरवाही कर रही है इस केस में। और जो इसमें विवेक जी हैं, उन्होंने तो मेरे हस्बैंड से भी कई बार बहुत बदतमीजी से शुरू किया। अभी पिछले दिन की बात है, मैं उनके साथ गई थी तो इनसे बदतमीजी से बोलने लगे। वो पहले थाने में नहीं, थाने के बाहर ही बुलाया स्कूल के पास और उनसे बदतमीजी से बोलने लगा वो। फिर मुझे गुस्सा आ गया,
मैंने कहा मतलब मेरा बेटा चला गया था, वहाँ पर फालतू काम के लिए वक्त नहीं है। मैंने कहा मेरा बेटा मार दिया गया और ये फालतू टाइम है, आपने वर्दी जो पहन रखी किस लिए पहन रखी? मैं ठीक है मैं आपकी रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, फिर आप मेरे हस्बैंड की इस तरह से बात करिए। तब जा करके उसने अपना बिहेव एकदम जैसे मैंने रिकॉर्डिंग पर डाला उसने नॉर्मल हो गया। और उसके बाद भी मतलब कोई पुलिस वाला या कोई भी हमारे पास नहीं आया ये जानने के लिए कि हम लोग कैसे रह रहे हैं। मेरा बेटा साहिल मेरे घर को चलाता था, वो अपने पापा के काम में मदद करता था क्योंकि मेरे हस्बैंड हार्ट के पेशेंट हैं और उनके पैर में भी रॉड पड़ी हुई है। सिर्फ एक मात्र वही था हमारे घर में। एक मेरी बेटी है और एक मेरा छोटा बेटा है जिसकी पढ़ाई लिखाई सब कुछ चीज़ों के ऊपर थी। मेरे हस्बैंड आए हैं तो, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। बस मुझे आप लोगों से यही गुजारिश है कि आप मेरी मदद कीजिए, आप लोग मेरी मदद कीजिए और मुझे साहिल के मर्डर में इंसाफ दिलाने में मेरी मदद कीजिएगा। थाना से जाफराबाद थाना लगता है ये। हाँ जी। और हम लोग जाते हैं तो हमारी कोई सुनता ही नहीं, ऐसे बैठे रहते हैं बेवकूफों की तरह। हमसे मतलब पुलिस वाला ये बोल रहा है कि मेरे को फालतू कामों के लिए वक्त नहीं है, तो बात किससे करें हम? पुलिस वाले अगर नहीं सुनेंगे तो किससे बात करें थाने में जाके? और हमें अभी कोई वकील भी प्रोवाइड नहीं किया गया। मेरे हस्बैंड को लगातार 3 बार धमकियां मिल चुकी हैं। अभी 3 दिन पहले तो थाने के बाहर ही धमकी दी कि तेरे साथ अच्छा नहीं होने का है। फिर मेरे हस्बैंड ने पड़ोस को डांटा तो बाइक स्टार्ट करके भाग गया। फिर बिल्कुल थाने के पास ही उनकी इतनी हिम्मत बढ़ गई क्योंकि जब पुलिस वाले कार्रवाई नहीं करेंगे तो यही होगा। और मेरे हस्बैंड का काम भी है सर, आप मेरे छोटे बच्चे हैं उनके लिए भी मुझे खतरा नजर आ रहा है कि जिसने दिन मेरे 23 साल के बच्चे को मार दिया इतनी बेदर्दी से एक नाम के कारण, तो वो मेरे बच्चों के साथ भी कुछ हो सकता है। लड़ाई का तो ये है कि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि अभी तो लड़ाई हमने तो शुरू की थी कि हमें इंसाफ मिले इस लड़ाई में, लेकिन ऐसा लगता है इस लड़ाई में हमें ना इंसाफ मिलेगा ना हमें जस्टिस मिलेगा। और तो और मेरे घर का कोई भी मेंबर उनकी धमकियों से या कोई भी चपेट में आ जाएगा। या तो उनको अभी मेरे हस्बैंड हार्ट के पेशेंट हैं, उनको थाने के बाहर तक धमकी दी जा रही है, लेकिन फिर भी पुलिस कोई कार्रवाई नहीं करके दे रही है। मुझे, मेरे बच्चों को, मेरी पूरी फैमिली को मुझे खतरा नज़र आ रहा है हम लोगों से। क्या जो लोग इसमें शामिल थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया या फिर अभी वो जेल में हैं? उनमें से खाली एक ही गिरफ्तार है, एक को बेल पे करा दिया बाहर और बाकियों को तो गिरफ्तार किया ही नहीं था, शुरू से ही नहीं किया था। अब आप क्या चाहती हैं? मैं तो सर यही चाहती हूँ कि बस मेरे साहिल को जस्टिस मिले, क्योंकि दर्द इतना है जो बर्दाश्त नहीं होता। इस तरीके से इसमें काम कर रही है, जिस तरीके से आप बता रहे थे कि आप लोग जाते हैं वो लोग भगा देते, क्या आपको लगता है वो लोग इंसाफ किस तरीके से करेंगे? पुलिस से तो हमें उम्मीद नहीं लगती, क्योंकि वो उन्होंने अभी तक 4-5 बंदे को जिनका हमने खुल के नाम लिया, खुल के नाम चिल्लाया, उनको ही अरेस्ट नहीं कर रही है। उन लोग मुझे धमकी दे रहे हैं, मैंने उनको बताया सर वो मुझे धमकी दे रहे हैं, उनको बुला के थाने में ही नहीं बुला के पूछ रहे हैं। वो कहते हैं कि क्या हम आपके कहने में थोड़े किसी को गिरफ्तार कर लेंगे, आपके कहने में थोड़े किसी को कर लेंगे, और बस और बात ही ढंग से नहीं हो पाती, तसल्लीपूर्वक कोई जवाब नहीं दे पाते वो लोग। क्या आपको लगता है इसके अंदर कोई पॉलिटिकल ग्रुप वगैरह काम कर रहा है या इस तरीके का कुछ? नहीं, इनका प्रोटोकॉल कोई काम नहीं कर रहा, लेकिन जो लोग अरेस्ट हुए हैं उनके रिश्तेदार कोई दिल्ली पुलिस में हैं, जो उनका दबाव उन पर SHO साहब पे ज़्यादा है। अच्छा, कितने लोग अरेस्ट हुए हैं? सिर्फ एक लोग अरेस्ट है, बाकी एक लोग को बेल मिल गई क्योंकि नाबालिग थे, बाकी 4 को वो ना बुला रहे हैं ना अरेस्ट कर रहे हैं वो। तो आपने कितने लोग के नाम लिखवाए थे? जो नाम लिखवाए थे, कितने 6 आदमियों का नाम लिखवाए थे। 6 में सिर्फ उन्होंने 2 को अरेस्ट किया, बाकी 4 को अरेस्ट ही नहीं कर रहे हैं। कह रहे हैं आपके कहने पर थोड़े अरेस्ट कर लेंगे आपके कहने पे। अच्छा, ये जो मारने वाले लोग थे ये बच्चे ही थे या इसमें कोई बड़े लोग भी शामिल हैं? सारे बड़े लोग हैं, 45 साल से लेके 55 साल तक के लोग हैं। किसी भी इसलिए वो मारे कि पंडितों की गली है, इस गली से होकर नहीं गुजरोगे। और मेरे बेटे का नाम सिर्फ इतना गुनाह है कि उसका नाम साहिल था, उन्होंने साहिल को मुसलमान समझ के बोला ये मुल्ला है, ले लो ले लो ले लो। अच्छा, इस तरीके का बोला था ये मुल्ला है? हाँ बिल्कुल बोला है, पूरी मैंने चिल्ला के बोला है, मीडिया के सामने बोला है।
और वहाँ पे जितने कैमरे लगे थे लोगों ने रातों रात सारे कैमरे हटवा दिए गए वहाँ से। अच्छा, जब सीसीटीवी कैमरे लगे थे वो सब हटवा दिए? सब हटवा दिए गए, एक भी सिटी कैमरा गली में नहीं है, सब हटवा दिए गए कैमरे। तो इस तरीके का आपने पुलिस को क्या इन्फॉर्मेशन दी? जो सीसीटीवी कैमरे लगे हुए थे वो हटवा दिए? पुलिस ने खुद जाकर देखे थे, सिटी कैमरे सब देखे थे। पुलिस कह रही कि वहाँ पे कोई रिकॉर्डर नहीं मिला, वहाँ पे लाइव चल रहा था, उन्होंने सिर्फ लाइव पिल लगा रखा था। और तरह तरह की बातें पुलिस हमसे बता रही है कि क्योंकि हम और हमारी पत्नी जब बेटा मरा था तो हम लोग किसी होशोहवास में नहीं थे। तो आपके घर की बेटे की जब से इंतकाल हुआ है उसको, तो आपके घर की स्थिति क्या है? क्या घर पे प्रॉब्लम, कितनी परेशानियों से आप लोग गुजर रहे हैं? परेशानियों से बहुत गुजर रहे हैं। मेरा छोटा बेटा है वो सदमे में रहता है, मेरी बेटी वो सदमे में रहती है। मैं खुद अपने बेटे को लेके बहुत मिस करता हूँ मैं, और क्योंकि वो सारा काम वो खुद देखता था। तो घर पे जो पढ़ाई, छोटे बच्चे जो पढ़ते हैं उनकी पढ़ाई पे क्या असर इस तरीके का कुछ पड़ा होगा प्रभाव? बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। बच्चे ऑलरेडी डिप्रेशन में है। मेरा छोटा बेटा अकेले में बैठ के अपने भाई को याद करके रोता रहता है। जब निगाहें पड़ती हैं तो कहता नहीं मैं नहीं रो रहा, मेरी बेटी अलग रोती रहती है। मैंने बहुत माहौल घर का बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट। आपको अपने बच्चों पे और भी बच्चों को डर है, मतलब कि इस तरीके से कुछ हो जाए? हाँ बिल्कुल डर है, मेरे बच्चों के साथ सबके साथ डर है, क्योंकि मैं बच्चों को खुद अब स्कूल छोड़ने जाता हूँ, खुद लेके आता हूँ। बार बार घर से फ़ोन करके पूछता रहता हूँ कि कोई बात तो नहीं है, कुछ नहीं है, क्योंकि साहिल साल तो बहुत ज़्यादा मेरे को बहुत ज़्यादा सपोर्ट थी, क्योंकि सारा काम धाम वही देखता था। खबरों में बने रहने के लिए फोरम 4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।